ही गाइस, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास है Redmi Note 15 Pro Plus 5G फ़ोन है दोस्तों, उसमें आप यहां पर रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करेंगे। अगर आपको रिंगटोन चेंज करना है तो करना क्या है, सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद रिंगटोन पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद माई अकाउंट पे क्लिक कर देना है और रिंगटोन पे क्लिक करना है। और यहाँ से आपको बहुत सारी रिंगटोन दी गई हैं, जो भी आपको पसंद है वो लगा सकते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे और रिंगटोन पे क्लिक कर देना है, सेट करना है और ये हमारी रिंगटोन चेंज हो चुकी है। तो इस तरीके से आप रिंगटोन चेंज कर सकते हो। अगर कोई सॉन्ग लगाना है तो प्लस के आइकन पे क्लिक करके सॉन्ग भी ऐड कर सकते हो अपनी रिंगटोन में।